we have to start from the position. Just to remind you what we discussed yesterday, depreciation is the expired cost of fixed asset. We just need to calculate to use as a tax shield. Okay, it's just a calculation. This expense does not need to be paid. Okay, depreciation. And I told you yesterday, if you remember, that we have depletion for natural resources, we have amortization for intangible assets, and we have depreciation for fixed assets. But in your syllabus, O levels, we have to do only depreciation. There is no topic of depletion or amortization in your O levels. Inshallah, you will study in A levels or ACC whenever you go for your further studies, inshallah. I must tell you one thing. You know that depletion and amortization's calculation is much easier than depreciation. Yes, sir. That's why they have not included in O levels. They have only included depreciation. Okay. Actually, one thing is very important. Depletion and amortization is not usually used by a lot of organizations. Because natural resources, most of the organizations in the world do not have natural resources. And intangible assets, only few organizations, very highly branded organizations, they use amortization for intangible assets. That's why depreciation is very common. So it should be taught like this, what they have kept in their mind. Now, first is a straight line method we discussed. Achha, what happens? Now see the formula. Under this method, the cost of fixed asset less scrap value is divided equally over economical useful life. You should know, we know that every asset is useful life. After that, it becomes a waste. Out of date ho jata hai ya bilkul khatam ho jata hai ya wo bilkul kharab ho jata hai, theek hai na. Ab mere paas generator hai, maine yaad se karban 11 saal pehle khareeda, 10 saal hua shayad, 10 saal ho. To aaya tha, it was very efficient, it was wonderful. Oh, kya chalta tha ye, wo aisa aisa zang lag gaya uske, cheeze idhar udhar, battery kharab ho gayi, pata nahi kya bilkul hi. Ab wo aisa ho raha hai ki यार अब इसको चेंज करते हैं, 10 years बहुत होता है, तो इसकी यूजफुल लाइफ 10 years, ठीक है, 10 years इसकी यूजफुल लाइफ का चेंज है. अच्छा, फर्नीचर वगैरह जो होते हैं उसकी ज्यादा लाइफ हो सकती है, मतलब 20 साल भी हो सकती है, 30 साल. बिल्डिंग्स की लाइफ 100 years होती है, फ्लाई ओवर अंडर पासेज जो बनते हैं उनकी लाइफ 100 years होती है. ठीक है, पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे तो आपको पता है कि फ्लाई ओवर गिर जाता है धड़ करके, ठीक है. ओके, नाउ most the first important thing we calculate in this formula is annual depreciation. Kya kehte hain usko? Annual depreciation. Annual depreciation. Okay, it's calculated once in a year. Okay, formula is cost minus scrap value. Oh my god, the first thing you need to no, here is scrap value. What is a scrap value? अच्छा, scrap value के और भी कई नाम, ठीक है? Scrap value, residual value, salvage value. Okay, there are three names: scrap value, residual value, and salvage value. ये क्या होता है? देखो, इस generator की मैं जिसकी बात कर रहा था कि मेरा 10 years old हो गया. अब ये जनरेटर जो है वो हो सकता है कि थोड़े अरसे के बाद ये चले ही ना, ठीक है ना, कोई खराबी इसके अंदर ऐसी हो जाए, पता नहीं क्या हो जाए, अगर नहीं चला तो हम क्या करेंगे, एक उसको क्या बोलते हैं, वो कबाड़ी को बुला के वो भैया उठा ले, तो वो शायद जो है 1500 रुपए हमें दे देगा. अच्छा चलो, 1500 रुपए, ठीक है, 2000 रुपए दे देगा शायद, 1000 रुपए दे दे शायद. तो दैट वैल्यू जब वो उठा के ले जाएगा इसको, और ले जाके तोड़ ताड़ के इसमें से लोहा होगा काम की चीजें निकाल लेगा, सही ना, तो जनरेटर जो है पूरा डिस्पोज हो जाएगा. तो वो जो कबाड़ी हमें वैल्यू देता है, जो पैसे देता है, उसको कहते हैं स्क्रैप वैल्यू. आर यू गेटिंग माय पॉइंट क्लियर? जी. स्क्रैप वैल्यू, सर्विस वैल्यू, रेजिडुअल वैल्यू का मतलब समझ आ गया?
अच्छा उसके बाद आती है चीज कॉस्ट, ठीक है। कॉस्ट जो है इट्स इंटायरली अ डिफरेंट टॉपिक, यू नो कॉस्ट, यानी इफ यू आर लर्निंग डिप्रिसिएशन यू शुड लर्न हाउ टू कैलकुलेट कॉस्ट एज वेल, ठीक है। ये जो एसेट हमने खरीदा है, जनरेटर हमने खरीदा है, ये हमें कितने का मिला, आर यू गेटिंग माय पॉइंट क्लियर, तो दैट इज कॉल्ड कॉस्ट। अभी हम पूरी कॉस्ट पे बात करें, डिवाइडेड बाय लाइफ इन इयर्स, कितने साल की लाइफ, उससे साल से डिवाइड कर दें, 10 साल लाइफ है, 8 साल लाइफ है, ये है बोला, ठीक। अच्छा एक बात ध्यान में रखना, ये जो कॉस्ट होती ना, कलर चेंज कर देता हूँ ताकि मजा आए जरा, ये जो कॉस्ट होती ना ये हमें पता होती क्या, इट्स रियल वैल्यू इन टर्म्स ऑफ मनी, तो वैल्यूज है ना, स्क्रैप वैल्यू और लाइफ, ये हमारी एस्टिमेशन होती है। क्या होती है? एस्टिमेटेड एस्टिमेशन। हाँ एस्टिमेशन, जैसे हम गाड़ी खरीदी आपने, आपने कहा भाई गाड़ी की लाइफ नॉर्मली जो है वो 10 साल होती है, ठीक है। अच्छा कुछ लोग कहते नहीं 7 इयर्स होती है, ठीक है चलो 10 साल ले लेते, ठीक। तो ये एस्टिमेशन है कि आपकी गाड़ी 10, हो सकता है आपकी गाड़ी आपने संभाल के रखी 20 साल चल जाए, 30 साल चल जाए। हमारे टीचर थे कराची यूनिवर्सिटी में, सर मुदस्सिर कमाल, उनके पास टोयोटा करोला थी 82 में उन्होंने 0 मीटर ली थी, ठीक। 97 में जब मैंने मास्टर्स किया उस वक्त तक वो उसको यूज कर रहे थे, एंड इट वाज इन वंडरफुल कंडीशन। 2012 में वो मेरे कोलीग थे स्काइबर कॉलेज में, तब भी वो उसी गाड़ी में आते थे और इट वॉज इन वंडरफुल। 2012, इतने साल बाद भी वो गाड़ी इतनी संभाल के उन्होंने रखी थी और वो चल रही। तो ये जो लाइफ होती है ना, ये एस्टिमेशन होती है, हमें नहीं पता कि हमारी गाड़ी जो है वो कितने साल चल जाएगी। ये भी तो हो सकता है कि हमारी गाड़ी जो है वो बारिश में किसी दीवार के साथ खड़ी हो, दीवार गिर गई, गाड़ी खत्म। अभी नहीं खरीदी 6 महीने में गाड़ी दीवार गिरी, गाड़ी खत्म, कुछ भी हो सकता है भाई, है ना। तो लाइफ इज एस्टिमेटेड वैल्यू। अच्छा स्क्रैप वैल्यू, 10 साल बाद 20 साल बाद जो भी हमारी गाड़ी की लाइफ है, हमारी गाड़ी कितने की बिकेगी, कचरा हो जाएगी ना, कितने की बिकेगी, 1 लाख रुपए की, 1.5 लाख की, 1.25 लाख की, 75,000, ये भी एस्टिमेटेड है। आज से 10 साल के बाद हमारी गाड़ी की क्या वैल्यू होगी, क्या हालात होंगे पाकिस्तान के, इन्फ्लेशन क्या होगा, डॉलर का रेट क्या होगा, गोल्ड हमें नहीं पता 10 साल बाद क्या होगा। हम स्क्रैप वैल्यू और लाइफ एस्टिमेट करते हैं, यहाँ तक बात क्लियर हो गई। इसमें एक ही चीज है पूरे फॉर्मूले में जो कंफर्म होती है, जो रियल होती है, इट्स अ कॉस्ट, दीस टू आइटम्स आर एस्टिमेटेड। अच्छा इसको करने में इसलिए मजा आता है डिप्रिसिएशन को, क्योंकि एवरीथिंग इज विल बी गिवन इन योर पेपर, कॉस्ट आपको गिवन होगी, अच्छा नहीं गिवन होगी तो मैं निकालना सिखा दूँ आराम से, आप कैलकुलेट कर, स्क्रैप वैल्यू वो गिवन होगी, लाइफ वो गिवन होगी, आपने सिर्फ फॉर्मूला रख के इसको कैलकुलेट कर, कोई इतना टेंशन वाली चीज है ही नहीं। गेटिंग माई पॉइंट क्लियर जी। एडवांटेज, द बिगेस्ट एडवांटेज, इट इज अ वेरी सिंपल मेथड एंड इजी टू कैलकुलेट, ये सबसे पुराना डिप्रिसिएशन का सबसे आसान मेथड माना जाता है, स्ट्रेट लाइन मेथड। एडवांटेज क्या है भाई, दिस मेथड डज नॉट कंसीडर द डिक्लाइन इन वैल्यू ऑफ फिक्स्ड एसेट ऑन फिजिकल यूज एंड चार्जेस इक्वल अमाउंट ऑफ डिप्रिसिएशन टू ईच पीरियड। अच्छा देखो मैं तुमको बता दूं, कल हमने एक बात की थी, कुछ एसेट्स ऐसे होते हैं जो कि नॉर्मली एफिशिएंट नहीं होते, उनके अंदर एफिशिएंसी नहीं होती। देखो मेरे पास एक कबर्ड, क्या बोलते हैं उसको, अलमारी, एक कबर्ड, वो हमारे नाजमात वाले घर में रखा हुआ, ठीक है, और वो बर्मा टीक का बना हुआ है, दुनिया की सबसे मजबूत लकड़ी जो है वो बर्मा टीक होती है, ठीक है।
बर्मा टीक कहते हैं उसको, दुनिया की सबसे मजबूत लकड़ी, और उसकी क्वालिटी ये होती है कि उसको दीमक नहीं लगता और वो पानी से फूलती नहीं लकड़ी। तो जहाज में जितना लकड़ी का काम होता है जब बड़े बड़े शिप्स बन गए, उसके अंदर जो लकड़ी लगाई जाती है वो बर्मा टीक की होती है, क्योंकि उसको बारिश के पानी से, समंदर के पानी से कोई नुकसान नहीं। वो अलमारी है किसकी? अब सुनो, मैं इसलिए बात बता रहा हूँ, वो अलमारी मेरी नानी के जहेज की, उनको मिली थी जहेज, ठीक है? उसके बाद वो मम्मी को मिली, मेरी मम्मी ने यूज की, उसके बाद वो मेरी वाइफ ने यूज की, और अब वो चूंकि हम यहाँ शिफ्ट हो गए, शहीद मिलत पे हम शिफ्ट हो गए, जब हमने नासाबाद वाला घर छोड़ा तो हमने वो अलमारी वहीं छोड़ दी, ठीक है? वो हमारा किराएदार यूज कर, यानी ऑलमोस्ट 100 इयर्स ओल्ड है वो अलमारी, और अभी भी उसको यूज कर सकते हैं, इजीली यू कैन यूज इट उसको। सिर्फ इतने मैं जब वहां रहता था नासाबाद में, तो मैंने एक दफा उसको पॉलिश करवाया, पॉलिश खराब हो, स्टिल इन यूज, वेरी यू नो व्हाट यू कॉल, ड्यूरेबल, बहुत जबरदस्त, लॉन्ग लाइफ अलमारी, और अभी भी यूज में, वो किराएदार यूज कर रहे हैं। मैंने कहा आप यूज कर लेना, कोई मसला नहीं, क्योंकि उसको हटाना एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, उसको हम लोग हटा नहीं सकते, इतनी भारी है, ठीक है? और इतनी बड़ी है कि तुम और दुआ, वो क्या बोलते हैं, नूर और दुआ दोनों बहन है, तुम लोग तो आराम से छुप जाओ अलमारी में, ठीक है? इन्हें किसी को पता भी नहीं चलेगा तुम लोग वहां अंदर बैठे हो, इतनी बड़ी अलमारी, वेरी लॉन्ग लाइफ। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? मैं क्या समझाना चाहता हूँ, अच्छा, अब अलमारी में एफिशिएंसी नहीं होती, वो इतने साल से अपनी जगह रखी हुई, मैं पॉलिश करा ली, चल रही बेहतरीन अलमारी, और उतना ही सामान जितना उसमें आता है, हमेशा से उतना ही सामान होता है, ठीक। लेकिन ये जो जनरेटर है या गाड़ी है, जब हम 0 मीटर गाड़ी खरीदते हैं, इट इज वेरी एफिशिएंट, यू नो दैट, है ना? एफिशिएंट है ना, बहुत जबरदस्त होती नई गाड़ी, बड़ी एफिशिएंट, एसी भी सही चल रहा है और गाड़ी भी सही चल रही है। लेकिन 10 साल के बाद एसी उसका खराब हो जाता है, एसी में काम करा होगा, उसका सस्पेंशन का काम आया था, टायर खराब हो जाते हैं, डेंट लग जाते हैं, स्क्रैच पड़ जाते हैं, शीशा टूट जाता है, अजीब अजीब, ऊपर पावर विंडो है तो एक विंडो नहीं खुल रही, पीछे के दरवाजे की विंडो नहीं खुल रही, दरवाजा लॉक नहीं हो रहा, अजीब अजीब चीजें शुरू हो जाती है, ठीक है? फिर ये होता है कि जब नई गाड़ी होती है, आप यहाँ से गाड़ी लिया, आपने सीधा इस्लामाबाद चले गए, नई गाड़ी लेकर पूरे रास्ते पता भी नहीं चलेगा आप आ रहे। लेकिन 10 साल 15 साल पुरानी गाड़ी अगर आपको लेके जानी हो इस्लामाबाद, तो आप सोचोगे यार ये रास्ते में खराब ना हो जाए, कोई प्रॉब्लम ना हो जाए गाड़ी। तो जितनी अच्छा, अब शुरू में गाड़ी बहुत एफिशिएंट होती है, मैं ये कबर्ट की और गाड़ी की एग्जांपल क्यों दे रहा हूँ, कबर्ट में एफिशिएंसी नहीं होती, सालों से अपनी जगह खड़ा हुआ, जितने कपड़े उसमें नानी रखती थी उतने ही कपड़े मम्मी भी रखते थे, उतने ही कपड़े मेरी भी रखते, सही है? ऐसा नहीं कि नानी ज्यादा कपड़े रखती थी, फिर टाइम गुजरा तो मम्मी के कम कपड़े आते थे, फिर ऐसा नहीं होता ना, ऐसा होता है नहीं ना? अलमारी में उतनी चीजें आएंगी जितनी हमेशा से आती है, हमेशा उतनी चीजें आती रहेंगी, उसमें उतना ही सामान हम रख सकते हैं जितनी उसमें जगह है, उतना सामान हम उसमें हमेशा से रख सकते, उसमें एफिशिएंसी नहीं है। लेकिन गाड़ी में एफिशिएंसी, 0 मीटर गाड़ी जितनी एफिशिएंट होती है, 10 साल 15 साल चलेगी पुरानी गाड़ी इतनी एफिशिएंट नहीं होती। तो ये जो स्ट्रेट लाइन मेथड है, ये एफिशिएंसी को कैटर नहीं कर सकता। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? मतलब जो प्रोडक्ट है उसकी एफिशिएंसी नहीं, प्रोडक्ट के हिसाब से नहीं चलता, मतलब अलमारी का भी वही डिफरेंस निकालेगा सीधा सीधा, और गाड़ी का भी, गाड़ी का भी वही, ऐसा नहीं होता। गाड़ी शुरू में बहुत एफिशिएंट होती है, बाद में बिल्कुल ही इनएफिशिएंट हो जाती, बिल्कुल लेस एफिशिएंट, मर जाती गाड़ी, सही है? तो इसलिए अच्छा, अब आते हैं यूज पे, इसका यूज क्या है? दिस मेथड इज अप्लाइड on all such fixed assets used evenly used throughout the life, ये वो assets हैं जो के पूरे साल same ही रहते हैं, जिनके अंदर efficiency नहीं होती, जैसे furniture, fixture हो गया, अलमारी हो गई, आपके cabinets हो गए, हाँ, या shelf हो गए, सालों से बस वो खड़े हैं अपनी जगह पे, आप उसी में किताबें रख रहे हैं, चीजें रख रहे हैं सालों से, उनके लिए method सही, क्योंकि वो even होता है। तो ये जो गाड़ियां वगैरह होती है, ये जनरेटर होता है, मशीनरीज होती है, उसके लिए कौन सा मेथड है?
उसके लिए रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड। ठीक है, अब देखते हैं भाई इसमें क्या है। अंडर दिस मेथड अमाउंट ऑफ डिप्रिसिएशन इज कैलकुलेटेड बाय अ फिक्स्ड परसेंटेज ऑफ कॉस्ट ऑफ फिक्स्ड एसेट इन फर्स्ट ईयर, इन सेकंड ईयर अमाउंट ऑफ डिप्रिसिएशन कैलकुलेटेड बाय अ फिक्स्ड परसेंटेज ऑफ बुक वैल्यू ऑफ असेट्स। हर साल इसमें जो रेट होता है डिप्रिसिएशन का वो अप्लाई करते हैं और इसकी वैल्यू हर साल कम करते हैं, हर साल इसकी वैल्यू कम होती है। शुरू में जब एसेट बहुत एफिशिएंट होता है डिप्रिसिएशन बहुत ज्यादा कैलकुलेट होता है, और जब कम होता है तो बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता इसकी एफिशिएंसी कम होती जाती है, इसका डिप्रिसिएशन भी कम होना शुरू होता है। ये मशीन्स के लिए जरूरी है, ठीक है, इसकी पूरी कैलकुलेशन में सिखाऊंगा। अच्छा, ये चलता है फिजिकल वैल्यू, इसके एडवांटेज क्या है, इट मूव्स विद द फिजिकल वैल्यू ऑफ द एसेट। शुरू में जितनी अच्छी वैल्यू होती है इतना ज्यादा डिप्रिसिएशन होता है, एंड में जब वैल्यू कम हो जाती है तो ये जो है डिप्रिसिएशन भी कम कैलकुलेट करता है। अच्छा, अब ये देखो सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, ये जो रेट ऑफ डिप्रिसिएशन यानी परसेंटेज अगर आप निकाल रहे हैं किसी चीज की, आप बोले मैं गाड़ी को 10% से डिप्रिसिएट करूंगी, 15% से डिप्रिसिएट करूंगी, 30, क्या ये रियल वैल्यू है, रियल रेट है, इतना ही होता है डिप्रिसिएशन किसी चीज का, 10% 25% 15%? यू कैन नॉट से इट इज फिक्स्ड, इट इज ट्रू वैल्यू। आई एम गेटिंग माय पॉइंट क्लियर? यानी जो रेट है ये रेट दिया होता है, आप जब जाएंगे इसका सवाल आएगा पेपर में लिखा होगा कि जी एक मशीन हमने खरीदी है $1.5 लाख की है, एंड यू हैव टू कैलकुलेट डिप्रिसिएशन यूजिंग रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड एंड रेट इज 25%। इज दिस द रियल रेट? क्या ये सही है 25% रेट? नहीं, समझे बात को? अच्छा, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड का एक और नाम भी है, इसका नाम है डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड। देखो मैं लिख रहा हूं इसको डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड, ठीक, इसका एक और नाम भी है डिक्लाइनिंग बैलेंस मेथड। एक और नाम भी है रिटेन डाउन वैल्यू मेथड, एक और भी है अच्छा मैं क्यों इतने सारे नाम लिख रहा हूं, क्योंकि आपकी जो सीआई वाले जो पेपर्स है, पास्ट पेपर्स जब आप गो थ्रू करेंगे यू विल फाइंड ये अलग अलग नामों से ये मेथड लिखा हो, कभी ये रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड लिखते हैं, कभी डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड लिखते हैं, डिक्लाइनिंग बैलेंस मेथड लिखते हैं, रिटेन डाउन वैल्यू मेथड लिखते हैं, बुक वैल्यू, ये सारे नाम मैंने देखे पास्ट पेपर्स के, इसलिए मैं इसके सारे नाम लिख रहा हूँ, सारे नाम देखे मैंने, ये सारे नाम यूज कर, स्ट्रेट लाइन का एक ही नाम है भाई, स्ट्रेट लाइन मेथड, ठीक है। रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड के पांच नाम है, जो पांच डिफरेंट नाम मैं देख चुका हूं आपके बुक के अंदर, ठीक। अच्छा, इसका यूज क्या है, इसका बेनिफिट ये होता है कि ये सारे एफिशिएंट जितने भी एसेट्स होते हैं उसके अंदर काम आता है, ये शुरू में बहुत ज्यादा डिप्रिसिएशन निकालता है व्हेन एसेट्स आर वेरी एफिशिएंट एंड, और बहुत कम डिप्रिसिएशन निकालता है इन द एंडिंग इयर्स ऑफ लाइफ ऑफ एसेट के, भाई जितना कम एफिशिएंट है इतना कम डिप्रिसिएशन वो कैलकुलेट करता है, ये इसका फायदा, इट मूव्स with the physical usage of assets. Are you getting my point clear? ठीक है? अच्छा, जब दोनों method, अभी तीसरा method हमारा बाकी revaluation method. Revaluation method में बिल्कुल at the end समझाऊंगा, बहुत easy method है वो, बिल्कुल ही हल्का फुल्का सा method है, उसके अंदर कोई इतनी tension वाली चीज नहीं। हमने जब ये सवाल शुरू किया था तो यहाँ पर हम रुके थे cost पे, ठीक है? The cost is real value in depreciation. हमें पहले कॉस्ट निकालनी आनी चाहिए, ठीक है, कि व्हाट इज द कॉस्ट, ये इस वक्त हमारा सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक होगा, ठीक है। और मैंने तुम लोगों को कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर सिखाए थे, उसका हैंड आउट दिया था O1 में, अपनी फाइल में चेक करो जी, हाँ पढ़ा हुआ है ना। अच्छा, अब ये देखो, ये पहला प्रॉब्लम, ये कॉस्ट से रिलेटेड, इसमें डिप्रिसिएशन नहीं है, ये जो प्रॉब्लम है हमारा ये कॉस्ट का प्रॉब्लम, मेरे बच्चों को कॉस्ट निकालने आनी चाहिए, इसलिए कभी भी, अच्छा
ये मैंने बहुत डिटेल में क्वेश्चन बनाया है, ठीक। सीआई में ये इतनी डिटेल में नहीं होता, अब तक तो नहीं आया इतनी डिटेल में, ठीक है। लेकिन जब आप एक चीज को डिटेल कर लेते हैं, फिर वो अगर हल्का फुल्का भी क्वेश्चन में से कुछ पूछते तो मेरे बच्चों को पता देगा ये कैसे करना, ठीक है ना। कंप्लीट क्वेश्चन मैंने बनाया है फॉर कंप्यूटिंग द कॉस्ट, कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करना, ठीक है। ये हैंडआउट जो है वो आपके पास होगा, तो इसमें भी आप ये देख सकते हैं कि ये क्या कॉस्ट कैसे बनती है। अच्छा, और मैंने बताया था डिप्रिसिएशन के सवाल में एक ही चीज रियल होती है और वो होती है कॉस्ट ऑफ मशीन, वो रियल फैक्ट्स एंड फिगर्स होते हैं। अभी सवाल को पढ़ते तो हमें आइडिया हो जाएगा। देखो, मार्क्स लिमिटेड परचेज्ड 5 मशीन्स एट $90,000 ईच। 5 मशीन्स लिए और एक मशीन की कॉस्ट है $90,000। यू हैव टू बी वेरी केयरफुल, ये ईच है दिया आपके। The vendors allowed a 5% trade discount. अच्छा, trade discount कोई नई चीज नहीं, हम इसको पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। जब हम ज्यादा कोई चीज खरीदते हैं किसी शॉप से तो हमें ट्रेड डिस्काउंट मिलता है। इट्स वेरी ऑब्वियस कि आप खाड़ी गए कपड़े लेने के लिए या कहीं भी किसी शोरूम पे चले जाए, कोई भी सामान खरीदे, इवन मोबाइल खरीदने चले गए, आपने कहा भाई मेरे पूरी फैमिली में हम लोग जो है तकरीबन 7 लोग हैं, आप ऐसा करें 7 जो है वो ओप्पो के 7 फोन दे दें, एक ही मॉडल के लेटेस्ट जो भी है, ठीक है, या इन्फिनिक्स दे दें या सैमसंग, कोई भी 7 फोन आप एक साथ लेंगे, तो आप फौरन दुकानदार से नहीं कहेंगे भाई डिस्काउंट तो दो, 7 फोन ले रही हो भाई। इवन वेरी स्मॉल शॉपकीपर जो आपके मोहल्ले के अंदर जो फल वाले मौजूद होते हैं, इनसे भी जब हम खरीद रहे होते हैं बल्क में, आपने बोला भाई ये जो है आम कैसे दिए, बोले कहा जी 100 रुपए किलो, बोले कहा भाई 10 किलो चाहिए, बोला अच्छा 80 रुपए लगा दो, फॉरन डिस्काउंट दे दे रहे हो। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? तो ट्रेड डिस्काउंट इज द डिस्काउंट गिवन ऑन द बेसिस ऑफ बिग परचेसेस या बल्क परचेसेस, ठीक है, ओके। नाउ क्रेडिट टर्म्स 2/10 एंड बाय 30। अच्छा, सबसे पहले मैं इस 30 को एक्सप्लेन करता हूँ। ये 30 ये क्या है? 30 means you have total 30 days to pay to the vendor. Marks Limited को हमें पेमेंट करनी है 30 days, ठीक है? ये हमारा डिस्काउंट पीरियड है, ये हमारा क्रेडिट पीरियड है। Within 30 days you have to pay. This is the credit period. ठीक है, 30 समझ आ गया जी। आउट ऑफ 30 डेज अगर शुरू के 10 दिन आपने पेमेंट कर दी जल्दी, यानी शुरू के 10 दिन में अगर आपने पेमेंट कर दी, आउट ऑफ 30 डेज अगर आपने शुरू के 10 डेज में पेमेंट कर दी तो आपको 2% डिस्काउंट और मिलेगा। 5% तो ट्रेड डिस्काउंट मिल गया, यू विल गेट 2% मोर ट्रेड डिस्काउंट। गेटिंग माई पॉइंट क्लियर? ठीक है, टोटल 30 डेज का टाइम है, अगर शुरू के 10 डेज में आपने पे कर दिया तो आपको 2% जो है मजीद डिस्काउंट मिल जाएगा, विच इज कॉल्ड कैश डिस्काउंट। तो ये हमारा क्रेडिट पीरियड है 30 डेज, 10 डेज हमारा डिस्काउंट पीरियड है। अगर शुरू के 10 डेज में पेमेंट कर दी तो 2% मजीद डिस्काउंट हमें मिल जाएगा, ठीक। अच्छा, The company made the payment within the discount period, incurred the following expense. Company ने 10 दिन में पेमेंट कर दी है, इसके बाद उसको डिस्काउंट मिल गया है, ओके। सेल्स टैक्स, अच्छा सेल्स टैक्स जो है हमारे मुल्क में पे किया जाता है, और ब्रिटेन में यूएई में अगर ये सेल्स टैक्स आएगा तो वो इस नाम से आएगा, VAT। ब्रिटेन में वो वैल्यू एडेड टैक्स के नाम से आता है, हम लोग इसे सेल्स टैक्स कहते हैं, और ब्रिटेन में जो है ये वैल्यू एडेड टैक्स के नाम से आता है, ठीक है। तो अगर ये एग्जाम में आ जाता है तो इसे घबराना नहीं, मतलब वैसे तो ओ लेवल्स में वो वीएटी नहीं देते, क्योंकि मैंने बहुत कमी कभी कहीं वीएटी का नाम देखा, लेकिन चूंकि मेरे स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए कि वीएटी किस तरह ऐड होता है खरीदते वक्त, तो वीएटी या सेल्स टैक्स जो है वो उन्होंने इस तरह यूज करते, तो कहीं आ जाए तो घबरा नहीं जाना कि हमें पता है व्हाट इज वैल्यू एडेड टैक्स। ओके, ट्रांसपोर्टेशन इंश्योरेंस इन ट्रांजिट, इंस्टॉलेशन चार्जेस, 3 years फायर इंश्योरेंस। During the installation, a part of the machine was damaged and replaced at a cost of $12,000 का खर्चा हो गया machines लगाते हुए एक part, ठीक है। अब हमें करना क्या है, हमें cost compute करनी है, हमें जो है वो
इसकी कॉस्ट कंप्यूट कर रहे हैं। ये मशीन पड़ी कितने की? एक या टोटल फाइव? ठीक है ओके अच्छा ये बताओ कि हमारे पास टाइम कितना है? हाँ टाइम है, हम आराम से सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। ओके कोई टाइम नहीं, बीच में छोटा पड़ता ना मुझे बड़ी उलझन होती है इससे, मुझे ज्यादा काम। Now go to the new share. Okay. Computation of cost of machines. Machines. इसमें table डाल देते ताकि ये जो है ना इसका alignment जो है ना वो सेट रहे। अब हम यहाँ से शुरू करते हैं। लिस्ट प्राइस, लिस्ट प्राइस थी हमारे पास $90,000 और कितनी मशीन हमने खरीदी? पांच। कितना अमाउंट बन गया इसका? $450,000 ये हमारा अमाउंट बन गया लिस्ट प्राइस। लेकिन हमें ये पे नहीं करते क्योंकि हमें तो ट्रेड डिस्काउंट मिला, तो हम क्या करेंगे? लेस कर देंगे ट्रेड डिस्काउंट। डिस्काउंट की स्पेलिंग मदद ट्रेड डिस्काउंट 450,000 multiply by 5%. 5% था ना ट्रेड डिस्काउंट? जी। फाइव परसेंट ओके। तो अभी कैलकुलेट कर लेते हैं। हमेशा याद रखना जो भी जितनी भी फिगर्स डिडक्ट करनी हो उसको आपने माइनस में शो करना। अब इसकी जो वैल्यू आ गई वो क्या कहलाएगी? 427,500 को हम कहते हैं इनवॉइस प्राइस। क्या कहते हैं? इनवॉइस प्राइस, यानी जो हमारा बिल बनेगा वो 427,500 का बनेगा। ठीक है, यहां तक बात क्लियर है? कोई कंफ्यूजन नहीं? उसके बाद हमने चूंकि डिस्काउंट पीरियड 10 दिन के अंदर पेमेंट कर दी तो हमें कैश डिस्काउंट मिलेगा, तो हम कैश डिस्काउंट भी लेस करते हैं। अच्छा एक बात ध्यान में रखना, कैश डिस्काउंट 427,500 पे मिलेगा, बात समझे? 450 पे नहीं डाल देना, इनवॉइस प्राइस पर डिस्काउंट होता है, बस ये ध्यान में रखना। मल्टीप्लाई बाई 2%। ठीक है, मैं इसको दोबारा तुमको सवाल वो दिखाता हूँ सवाल ताकि जहन में आ जाए। ये देखो 2/10 n/30 ये था हमारा डिस्काउंट 2% कैश डिस्काउंट, क्योंकि हमने 10 डेज में पेमेंट कर दिए। अगर 10 डेज के बाद पेमेंट करते तो ये डिस्काउंट नहीं मिलता हमें। 427,500 का 2% डिस्काउंट बनेगा 8,550। ठीक,
इसको लेस कर लेंगे तो हमारे पास मशीन की प्राइस आ जाएगी 418,950. इसको कहते हैं नेट कैश प्राइस, नेट कैश ठीक। Any confusion regarding calculating this net cash price? नहीं। तीन prices हो गए हमारे पास, list price, फिर invoice price और फिर net cash price। अच्छा, अब इसमें हम add करेंगे capital expenditures। ठीक है? ये हम add करेंगे capital expenditures। ठीक, ओके, नाउ सी कैपिटल एक्सपेंडिचर में सबसे पहले है वैल्यू एडेड टैक्स। और कैपिटल एक्सपेंडिचर की मैंने बताया थी क्वालिटी ये होती है कि ये सिर्फ एक ही दफा पे करना होता है। ये भूलना नहीं, इसको पहचानना बहुत आसान होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर, सिर्फ एक ही दफा पे होगा, ये दोबारा कभी पे नहीं होगा। ओके, ठीक है भाई, कर लेते भाई। 17.5% सेल्स टैक्स। अच्छा, अब ये जो हम VAT लिखा, मैं इसको यहाँ VAT लिख देता हूँ, ये है 17.5% किसका? नेट कैश प्राइस का, ये ध्यान में रखना। समझे? यानी लिस्ट प्राइस का नहीं है, इनवॉइस प्राइस पे भी नहीं लगेगा, वैल्यू एडेड टैक्स हमेशा नेट कैश प्राइस पे लगता है। ठीक, ओके, ठीक। ये कितना बनता है वैल्यू एडेड टैक्स? ये बनता है 73,316.25। ये वैल्यू एडेड टैक्स Always calculated on the basis of net cash price. ये देखो, 418,950 multiplied by 17.5%, $73,316.25 जो है, वो आपका ये अमाउंट बन गया। ये यहाँ सेल्स टैक्स इसको कहते हैं। मैं यहाँ VAT से ले रहा हूँ ताकि तुम लोगों को याद रहे। ये पहला कैपिटल एक्सपेंडिचर। वैल्यू एडेड टैक्स एक ही दफा पे करना होता है किसी भी चीज पे, नहीं जी। सेकंड आइटम, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस 133.75। इंश्योरेंस इन ट्रांसिट, रास्ते का इंश्योरेंस ये होता है कि भाई हम ये गाड़ी, ये जो फैक्ट्री से लेकर हमारे घर तक या हमारी फैक्ट्री तक भी पहुंचेगा, जहां से बना है उस फैक्ट्री से हमारे ऑर्गेनाइजेशन तक, हमारे ऑफिस तक, हमारे बिजनेस तक पहुंचेगा, तो रास्ते में इंश्योरेंस करवाना पड़ता है ताकि रास्ते में अगर खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट हो जाए, कुछ हो जाए, पानी लग जाए, खराबी हो जाए, वो इंश्योरेंस कंपनी हमें पे करे।
ये इंश्योरेंस भी एक ही दफा पे करना होता है, इंश्योरेंस इन ट्रांसिट। ओके सो वी ऐड कर देते हैं 18,000 इंश्योरेंस इन ट्रांसिट ओके। आफ्टर दैट वी हैव इंस्टॉलेशन चार्जेस, मशीन को फिट करने के चार्जेस, कितनी दफा पे करने होते हैं? एक ही दफा पे होते हैं। 5,600 इंस्टॉलेशन चार्जेस। ठीक है, अच्छा अब नेक्स्ट थ्री फायर इंश्योरेंस। नो इट्स नॉट कैपिटल एक्सपेंडिचर, इट्स रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। क्यों भाई, ये क्यों रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है भाई? क्योंकि ये बार बार करवाना पड़ता है। ये जो है बार बार करवाना पड़ता है भाई, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ये कॉस्ट हो गया। अच्छा, ड्यूरिंग इंस्टॉलेशन अ पार्ट ऑफ मशीन, पार्ट ऑफ मशीन मैंने पास्ट ऑफ मशीन लिख दिया, अभी सही कर देता हूं। पार्ट ऑफ मशीन डैमेज हो गई 12,000, बट डैमेजेस तो बार बार हो सकते हैं, ये भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। इसका मतलब कैपिटल एक्सपेंडिचर्स खत्म हो। अब इसका टोटल कर लेते हैं और इसको ऐड कर लेते हैं। ठीक, प्लस 133.75 प्लस 18,000 प्लस 5,000 97,050, ये टोटल कैपिटल एक्सपेंडिचर आ रहा है हमारे पास। अब इसको जो है हम ऐड कर लेते हैं। नेट कैश प्राइस 418,950 प्लस 97,005, इन दोनों को ऐड करना, तो ये हमें कितने का पड़ेगा कॉस्ट ऑफ मशीन्स हमारे पास आ। ये मशीन हमें जब हमारे घर पहुंची, फिट हो गई, तो उसके बाद हमें पड़ा 516,000 की पड़ी। गेटिंग माई पॉइंट क्लियर? दिस इज द रियल वैल्यू, रियल कॉस्ट। ठीक है, इसमें कोई भी ये एस्टिमेटेड नहीं है, ये इट्स रियल कॉस्ट। ठीक है, इकोनॉमिक्स में इसको सम कॉस्ट कहते हैं, सम कॉस्ट। पढ़ा तुम लोगों ने इकोनॉमिक्स में सम कॉस्ट? अच्छा, अब ये देखो ये कॉस्ट, अब ये देखो ये मशीन जो है, अगर हम एक मशीन की प्राइस निकालें तो कॉस्ट ऑफ वन मशीन कितनी निकलेगी? कॉस्ट ऑफ वन मशीन कैसे निकलेगी? 516,000 इसको डिवाइड कर देते हैं 5 से, डिवाइडेड बाय 5, 516 इसको ऐसे नहीं, ऐसे लिख लेंगे, ध्यान रखना चाहिए।
डिवाइडेड बाय 5, एक मशीन की कीमत आ जाएगी हमारे पास, एक पड़ी भाई हमें एक मशीन 103 200 की मशीन। Are you getting my point, clear? हालांकि जब ये शुरू हुई थी तो ये 90,000 से शुरू हुई थी, जिसमें डिस्काउंट भी दे दिए सब कुछ, लेकिन खर्चा इतना हुआ लाने का, उसको इंस्टॉल करने का, इंश्योरेंस का, ये मशीन हमें घर में आके पड़ी 103,200। Are you getting my point, clear? Any questions regarding this? बताओ, कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन किसी किस्म की? ठीक है, तो आज हमने ये सीख लिया कि कॉस्ट कैसे कंप्यूट करते हैं। गेटिंग माय पॉइंट क्लियर? तो इंशाल्लाह अब हमारी नेक्स्ट क्लास कब होगी भाई? मंडे इंशाल्लाह। तो मंडे इंशाल्लाह फिर हम कॉस्ट से आगे इसको कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, दुआ एनी क्वेश्चन बेटा? हेलो दुआ, एनी क्वेश्चन बेटा? अगर क्वेश्चन तो बता दो, वरना आज क्लास को यही एंड करते हैं। See you on Monday, inshallah. Okay, my child. Take care. Allah Hafiz.